क्या आप जानते हैं कि छींकना आपके लिए सबसे अच्छी बात है। जब कोई चीज सांस के साथ आपकी नाक में आती है तो आपके दिमाग को तेजी से पैगाम भेजे जाते हैं कि वो आपके गले, आँखों और मुंह को कसकर बंद कर दे, जिससे आपकी नाक से सभी वायरस बाहर निकल जाएं। एक अध्ययन के मुताबिक एक छींक आपके जिस्म से 1 लाख से ज्यादा जरासीम को बाहर निकाल सकती है और यही वजह है कि पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छींकने के बाद अल्लाह की तारीफ और शुक्रगुजारी करने को कहा है।